दोस्तों ये दोनों लड़कियां बैठ के काफी मजे से टीवी देख रही थी। तभी अचानक एक लड़का आता है और बहुत ही गुस्से से हाथ में लिया एक डंडे से टीवी को फोड़ने लगता है, जिसको देखकर ये दोनों लड़कियां काफी ज्यादा घबरा जाती हैं। उसके बाद शैम्पू का डब्बा को लेकर इस लड़की को इस पर गिराने को बोलता है। पूरा शैम्पू गिरा देने के बाद इस टीवी पर चावल गिराने के लिए बोलता है। बट दोस्तों आखिर ये लड़का इस तरह से करना क्या चाहता है, आपको पहले से ही पता है तो जल्दी से कमेंट्स कर दीजिए। अगर नहीं पता है तो चलिए हम आपको बता देते हैं। बट उसके पहले अपने प्यारे नाजुक अंगुलियों को थोड़ा सा कष्ट देते हुए प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो पहले दोस्तों चावल गिराने के बाद यह लड़का इस लड़की को चावल हटाने को बोलता है। उसके बाद तो चमत्कार ही हो जाता है, क्योंकि यह टीवी बिल्कुल ही ठीक हो जाती है, जिससे दोनों लड़कियां काफी ज्यादा खुश हो जाती है।